आज हमने रिपेयर किया है एक ये LG टीवी का मदरबोर्ड। 24 इंची का टीवी है, ये ज़्यादा बड़ा नहीं है, कुछ इस तरीके का दिखता है। इसकी साउंड आईसी ख़राब हो गई थी, जिसके अंदर की साउंड आनी बंद हो गई थी। हमने काफ़ी चेक किया, लेकिन ये आईसी ने काम करना बंद कर दिया था। यहाँ से हमने इस पूरे एरिया को क्लियर किया, ये इंडक्टर वगैरह निकाले, क्योंकि यहाँ पर हमारा जो कनेक्टर लगता है, अगर हम बाहर से कोई बोर्ड लगाना चाहें तो उसके अंदर कुछ ना कुछ डिस्टॉर्शन आ जाती है, क्योंकि यहाँ पर रेजिस्टेंस और कैपेसिटर लगे होते हैं। इनको हटाने के बाद यहाँ पर अगर मैं आपको दिखा पाऊँ तो पैम 86, सॉरी ये कुछ 8403, ये एक लमसम 5 वॉट के आसपास का रहता है। 5 वोल्ट से ऑपरेट होता है। यहाँ से 5 वोल्ट, यहाँ से लेफ़्ट ग्राउंड और राइट, और यहाँ पर आउटपुट। तो ये कुछ इस तरीके से हमने इसके कनेक्शन कर दिए हैं। बाकी इन डेप्थ अगर आप और कुछ जानना चाहें तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।